गूड मलगावा आपनिे काव्यबे आपने काव्यक एक जगत एक लोग, काव्य छे, तो आपने काव्यक आपने काव्यक करनू छे तो काव्य मा लख्यू छे, चौरस कोश्टक मा जुओ पक्रूती के तत्व हम सब के लिए हैं, हम सब को समानता से रहना है, बिना बेदबाव के सबी के साथ प्रेम से रहना है आज मनुष्य की सोच अपनी दुनिया तक सिमित हो रही है, इस काव्य का भावराष्ट्रवाद की संकिन तासे उपर उट कर, विश्व बंदूत्व की भावना विक्सित करता है तो अहिया आपने आ काव्य समझवानू छे, तो आ काव्य समझिये ए पेला आपने काव्य सारा राख्थी गाई सुँ एक जगत एक लोक सबका एक मान, एक जगत एक लोक सबका एक मान, एक चंद्र, एक सूर्य, एक भूमी आसमान, एक तेज, एक हवा, एक ही पाने, जीवन है सुख दुख की एक कहाने, एक देह, एक रख्थ, एक अस्ति, एक प्राण, एक जगत, एक लोक सबका एक मान, हर सबरेगाई हम राग सुहाने, समता और ममता के गीत तराने, गर गर में गुंज रहान, इस दिन यम दुरिगान, एक जगत, एक लोक सबका एक मान, राश्ट्रों में एक यही कर्म हमारा, प्रगतिन्याय मान वतादर्म हमारा, हिल मिल के लहराए विश्व सांति का निसान, एक जगत, एक लोक सबका एक मान, तो इस दुनिया में रहने वाले सबी लोक एक जैसे समान की हकदार है, तो आज प्रुत्री उपरा दुनिया उपर जेकोई रोको रहे छे, ये बदानों बद्धी जवस्तों मां एक सर्खोयम का हिस्सों चे, बदानों एमका ये खोक छे, रात में एक ही चंद्रमा सारे संसार में अपने चांदने फैलाते, हैं, दिन में एक ही सूरिय सारे संसार को प्रकासित करता है, हम सब एक ही धर्ती पर और एक ही आसमान के निचे रहते है, येले कविसू कहे छे, कवियों कहे छे कि आ संसार एक मानव लोक छे, तो आ दुनिया में रहेनार साव लोको एक समान आदरमान आधिकारी छे, रातरे एकच चंद्र आखा संसार मा पोतानी चान्दनी रेलावे छे, दिवस एकच सुरिय समग्र संसार ने प्रकासित करे छे, आपने सव एकच धर्ती पर अने एकच आखासनी निचे रहिये छे, तो आभे पंक्तिर नी समझूती थाई गए, हवे आवे छे, एक तेज, एक हवा, एक ही पानी, जीवन है सुख दुख की, एक कहानी, एक रक्त, एक अस्थी, एक प्रान, तो इस पंक्ति में कवी कहते है, कि हमें मिलने वाला प्रकास हवा और पानी एक ही है, हम सबके जीवन में सूख दूख भी एक जैसे है, हमारे सरीर एक जैसे है, हम सबके खुनका रंग एक सा है, हमारे सरीकी बनावट एक जैसी हड्डियों से हुई है, हमारे प्राण भी एक जैसे है तो कवेशु खाये छे कि आपणने मर्दो प्रकाश हवा आने पानी एकच छे आपना सवना जिवन में सूक दुक पन एक समान छे बदाने सूक पन होए आने दुक पन आवे आई एक चक्र छे आपना जीवन नूं आपना सरिन्नी रचना एक समान हाड़काती थाई अब कोई ने बिजा कोई हाड़काती थाई बद्धाने बगवाने जे रचना आपनी जे सरिन्नी जे रचना करी चे ए रचना कुद्रतेची करीचे बद्धा नाम एक समान छी, आपना प्राण पन एक सर्खाची, अस्ती अस्ती एटले हाड का थाए, औने देह एटले सरीर रक्त एटले लोई पच्छियावसे, हर्स बरे गाये हम राग सुहाने, समता और ममता के घीत तराने, गरगर में गुंजे रहा निस्दीन या मदुर गान तो कवी, इस पंक्ती में कहते है, कि हम आनन्दित होकर सुन्द राग छीडे, हम समान्ता और परस्परिक प्रेम के घीत गाये, रात दिन गरगर में यही घीत गुंजे, कि हम सब एक जगत, एक लोग के निवासी है तो कवी, आपने आनन्दित्थाईने सुन्द राग छीडे, आपने समान्ता और परस्परिक प्रेम ना गीतो गाये, दिवस रात गरगर में यही घीत गुंजे एक आपने सव एक जगत तेमाजी एक लोगना निवासी है, छी, आपने एक समान आदर मन्ना अधिकारी है, छ तो कवी, इस पंक्ती में कहते हैं कि संसार के सभी राष्ट्रों में एकता का भाव लाना ही हमारा सबसे बड़ा करतव्य है, हम सब मिलकल प्रगति करें, सब के साथ न्याय हो, मानवता की रक्षा हो, यही हमारा धर्म बने, हम सब मिल जुलकर विश्व सांति के निसान को ल सबसे गना सबावल ता के समझी राष्ट्रों में एकता की काहते हैं कि सब मिलक्ति फ्रगति करें, सब मिलक्ति करें, हम सब मिलकल प्राव को लाव लाना हो, युलकर विश्व सांति के सबसे राष्ट्राक वारीो उर्ट्रेंacial और 38 μου फ्रेले आ द чаց मिलकंजा को छे, सारा अक्षर्थी और पच्छी सब्दोना और लखवाना एके विरिते लखुए हुँ तमने नोट मो बत्ता विस परन्तु पेला तमारे कावे बेनू हेडिंग मारी और पच्छी आ कावे सारा अक्षर्थी आ रिते तमारे लखी देवाना